नमस्कार भाई दोस्तों आज तक का सबसे बड़ा चुटकुला सुना हमने जो आज तक हमने तो इतना बड़ा चुटकुला आज तक सुना ही नहीं था कहीं दुनिया के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा चुटकुला किसने सुना मंडी और उसके दलालों ने बोल रहे हैं ट्रम्प को इस्तीफा दे देना चाहिए जो न्यूयॉर्क के अंदर चल रहा है उसके रहते हो जो हिंसा चल रही है न्यूयॉर्क के अंदर इनको मणिपुर की हिंसा दिखाई नहीं दी इनको नू मेवाद की हिंसा दिखाई नहीं दी लेकिन इनको है ना पंजाब की हिंसा दिखाई दे जाती है और अमेरिका की हिंसा दिखाई देगी वारा मंडियों के दलालो तुमने चाटुकारिता की हदें पार कर दी बिल्कुल ही सबको पता है तुम्हारे पां पाओ को झुका रखा है ट्रंप ने ऐसा झुका रखा है ना इधर हिलने देता ना उधर हिलने देता ब्रिक्स ब्रिक्स को भी छोड़ दिया हम की करेंसी से कोई मतलब नहीं रखते माई बाप ट्रंप बस एक बार मान जाओ माई फ्रेंड जो माई बाप के ऊपर आ गए लेकिन उसका नाम ट्रंप है वो इतनी जल्दी आएगा नहीं वो अमेरिका सुपर पावर का राष्ट्रपति ऐसे ना है बोला उसको इस्तीफा दे देना चाहिए ये ये उसका इस्तीफा मांगते रह गए और पन्नू ने नया वीडियो जारी कर दिया ने नया वीडियो जारी कर दिया होते, किसी के नहीं होते। वो अपना का सोचने का नजरिया होता है हम ये नहीं कहते आप इस बात से सहमत हो जाओ आधे से ज्यादा दुनिया है जो भांडमंडिया उसके दलालों की बात मान लेती है बिल्कुल उसके दलालों ने बोला है इतनी हिंसा होगी अमेरिका के अंदर अस्तित देना चाहिए राष्ट्रपति को तुम्हारे मुंह में दही जमी हुई थी क्या जब मणिपुर के अंदर आर्मी वालों की औरतों को सड़के को सड़कों के पर घुमाया जा रहा था तब तुम कहां थे तुम्हारी मन मरी हुई थी मरी हुई आत्मा के लोगो जमीर मरिया हुआ है अस्तीफा दे दो ट्रम्पाप अस्तीफा होगा और वो देगा कनाडा जाने दो एक बार वो तो इस्तीफा क्या सब कुछ देगा बार बार बोलिया गया शीज फायर करवाएगा बोला जो अडानी जो पर केस लगा रखे वो हटा दो मालिक के केस हटा दो बस मालिक के केस है बड़े कमाल की बात है तुम्हारा फिर भी समझ में नहीं आ रहा आएगा समझ में आज तुम्हारी समझ में ही लेके आएंगे क्या हिंसा हुई हिंसा हुई है तो उसको सुलटेगा अमेरिका तुम अमेरिका चले गए तुम मणिपुर नहीं जा पाए तुम अमेरिका चले गए तुम चाइना बॉर्डर पे नहीं जा पाए तुम अमेरिका चले गए तुम नू मेवात में नहीं जा पाए बड़े कमाल की बात है बड़े ही कमाल की बात है बेसरम भांड मंडिया और उसके दलाल इससे ज्यादा बेसरम लोग हमने इस धरती के तख्ते के ऊपर नहीं देखे भाई इतने बड़े बेशरम लोग हद है तुम्हारे दो दर्जे की बेशर्मो तुम्हारे को पता है एक लड़की है जिसका नाम है आपको बताते हैं थोड़ा ध्यान से सुन लेना एक लड़की है जिसने बोला मैं गाजा में सो किलो आटा पहुंचाने के लिए अपनी जान देने को तैयार हूं गाजा में यह नाम है ग्रेटा थनबर्ग बाईस साल की यह लड़की है याद आया ग्रेटा थनबर्ग कौन है नहीं याद आया होगा चलो याद दिलवा देते हैं ग्रेटा थनबर्ग कौन है ग्रेटा थनबर्ग वो है जो किसान आंदोलन में किसानों का समर्थन किया था ग्रेटा थनबर्ग वो है जिसको नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है वो है ग्रेटा थनबर्ग और उसने बोल लिया है इस लड़की ने आज तमाम अरब मुल्कों के मुंह पर कालिक पोत दिया है जो इजराइल के खराब रवैये पर खामोश बैठे हैं ये वही स्वीटी लड़की है जो हमारे देश में किसान आंदोलन के समर्थन के कारण देश में दक्षिणपंथीयों से गालियां खा चुकी है लेकिन फिर भी इसने समर्थन किया किसान आंदोलन का पर्यावरण संरक्षण में नो, नोबल पुरस्कार जीत चुकी ग्रेटा उन 850 करोड़ लोगों पर भारी है जिनकी मानवता मर चुकी है जिनकी आत्मा मर चुकी है ग्रेटा थनबर्ग भूख से मर रहे गाजा के हजारों बच्चों के लिए खान पान की सामग्री दवाइयां तथा बाकी जरूरी सामान समुद्री मार्ग से मेडलिन जहाज में अपने साथियों के साथ ले जा रही थी जिसे इसराइल ने जबरदस्ती हिरासत में ले लिया इसराइल और इजराइल लेकर चले आ गया ग्रेटा के साथ उनके अन्य साथियों में नामचीन लोग भी शामिल थे अब विश्व भर से ग्रेटा के पक्ष में करोड़ों लोग ग्रेटा की आवाज को बुलंद कर रहे हैं सोचिए मात्र 22 साल की एक लड़की ने उन सभी देशों के गाल पर झन्नाटेदार तमाचा मारा जो ये दावा करते हैं कि विश्व में कोई भी बच्चा भूखा ना रहे क्या कमाल का जज्बा है इस लड़की के अंदर ग्रेटा थनबर्ग के अंदर बड़े कमाल का सैल्यूट है को सैल्यूट ऐसे होते हैं बच्चे ये होते हैं इनके संस्कार

ਕਿ ਹੋਰ ਕੀ ਐ ਇਸਨੇ ਖੂਨੀ ਹੱਥ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਲਿਖਿਆ ਉਸੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਹੇਠ ਜੂਨ 84 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਛੇੜੀ ਕੀਤੀ 10000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਿੰਘ ਜੜਿਆ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਇਹ ਉਹ ਹੈ ਸੰਵਿਧਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜੂਨ 84 ਤੋਂ 30 ਸਤੰਬਰ 1984 ਤੱਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਵੁੱਡਰੋਸ ਹੁੰਦਾ ਆਰਮੀ ਦਾ ਜਰਨਲ ਜੰਮੂਵਾਲ ਤੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਵੇਰੇ ਉੱਥੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 14 ਸਾਲ ਤੋਂ 45 ਸਾਲ ਤੱਕ ਦੇਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪਾੜੀ ਸੀ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਭਿੰਦਰਾਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੋਚ ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਸੀ 15000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੌਜਵਾਨ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਇਸੇ ਭਾਰਤੀ ਸੁਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਅੰਬੇਦਕਰ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਇਹਦੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤੇ ਹੈ 90 ਜਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਚਾਇਤ ਜੇ ਉਸ ਆਤੀਚੋਂ ਦਾ ਤਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਇਸ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਜੜੋਂ ਫਾੜਨਾ ਪੈਣਾ ਜਿੱਦਾਂ 6 ਪਰ ਜਸਟਿਸ ਲੱਗੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੁੱਤ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਦੱਸਦੇ ਆ ਇਸ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਆ ਇਸ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਿਦਵਾ ਕਲਨੀ ਬਣੀ ਆ ਇਸ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਰ ਰਖ ਸਿੰਘ ਸਿੰਘੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਲਖਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਬੁੱਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ रह ਸਕਦਾ ਸਿੱਖ ਫਰ ਜਸਟਿਸ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਭਾਰਤੀ ਕਬਜ਼ੇ ਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੀਆਂ ਸੋਹਾਂ ਚੱਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਕਰਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਮਿਲਨੀ ਹੈ ਅਕਾਲ ਤਗਤ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਰਦਾਸ ਤੇ குரு ਗ੍ਰੰਥ ਸਬ ਨੇ ਮੰਨਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਮੰਨਣ ਦੇ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਨੀ ਨਾਲੇ ਦੂਰਪੁਰ ਚੱਗਾ ਛਾਪੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਆ ਸਿੱਖ Hindu ਨਹੀਂ ਹੈ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਨਾਲੇ ਟਰੰਪ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕਿਉਂਕਿ ਟਰੰਪ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੈ ਲੀਡਰ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਔਦੌਤੀ ਦੀ ਉਥੇ ਰਿਕਾ ਚਾਉਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੋਂਦਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਪੰਜਾਬ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਤੇ ਅੰਬਿਆਦ ਪਰਦੇ ਸਵਤਾਨ ਨੂੰ ਜੜੋਂ ਫਾੜਨਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸਮਝ ਮਿਆਇਆ ਇਹ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਟਰੰਪ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਟਰੰਪ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕਿਉਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਹੋਣਗੇ सोशल मीडिया के ऊपर बाढ़ आई हुई है कि भाई इसके अम्बेडकर के फोटो हटाओ गुरुद्वारा साहिब के अंदर इसके फोटो लगे हुए फोटो हटाओ बहुत कुछ चला हुआ है वो कितने लोग सहमत होते कितने लोग सहमत नहीं होते वो एक अलग चीज है लेकिन हाँ ये क्लियर है कि भाई ट्रंप ने ना बड़क है ना सबको भड़क बहुत मोटी दे रखी है ट्रंप ने इतनी खुली छूट दे रखी है जिसकी कोई लिमिट नहीं है लिमिट नहीं इसलिए तो ये लोग ट्रंप का इस्तीफा मांग रहे हैं ट्रंप का इस्तीफा मांग रहे हैं लेकिन का पापा कोई इस्तीफा नहीं देगा कोई इस्तीफा नहीं देगा ग्रेटाथनबर्ग जैसी बेटियां पैदा होनी चाहिए तब जाके काम चलेगा ग्रेटा थनबर्ग जिसे बच्चों की भूख देखी नहीं गई थी सही मान्य में अगर कोई मेरे से पूछे ना तो यही असली सिक्की का सिद्धांत जो ग्रेटा थनबर्ग ने दिखाया है कद जाके बच्चों के लिए यह सही सिक्की का सिद्धांत है कि, कि किसी को भूखा ना देखें कोई भूखा ना सोए यही तो सिद्धांत है सिक्की का यही तो खालसा राज की खासियत थी कि कोई भूखा नहीं सोता था यही तो बोल रहा था ट्रंप ने कि मेरा बस चले तो हर घड़ी अमरीका की हर गली में एक गुरुद्वारा साहिब बना दूं ताकि अमरीका के अंदर कोई भूखा ना सोए ये है वो सिक्की आप लोगों की क्या राय है इसके बारे में आप अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा क्यों कि आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण इस मामले में तो मा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत आदाकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक यूट्यूब चैनल बात और सच की करेंगे अब सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह